हेलो एवरीवन, मैं अरुण गुप्ता स्वागत करता हूं आप सबका इस वीडियो ट्यूटोरियल में। ये ट्यूटोरियल डेडिकेटेड है उन लाखों करोड़ों स्टूडेंट्स के लिए जो एसएससी, बैंक, रेलवे जैसी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो है वर्क एंड टाइम, कार्य व समय। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि इसकी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सब्जेक्ट कितनी वेटेज रखता है, कितनी इंपॉर्टेंस है। तो अगर मैं बात कहूँ 25 सवाल अगर आपके एप्टीट्यूड में आ रहे हैं तो अराउंड 2 सवाल आपके वर्क एंड टाइम से आएंगे। ठीक है, तो 25 में से 2 सवाल एग्जाम में इस टॉपिक से आते हैं। और दूसरी बात मैं यहाँ पे ये कहना चाहूँगा कि अगर जैसे आपका पेपर 50 नंबर का है मैथ्स का, तो उसमें से आपके 3 से 4 सवाल आएंगे। तो अगर हम मोटा मोटा माने कि 50 में से 4 सवाल आपके वर्क एंड टाइम से आ रहे हैं, यानी कि 100 में से 8 सवाल आ रहे हैं, यानी कि इस चैप्टर की जो वेटेज रही वो है हमारी 8%। तो ये मैंने आपको इसके एग्जाम में आने वाला वेटेज बता दिया, पहला पॉइंट। और दूसरी बात, जैसे मैं अपने और ट्यूटोरियल में बताता हूँ कि इससे और रिलेटेड टॉपिक कौन सा है, तो इससे और जो दूसरा रिलेटेड टॉपिक है वो है आपका पाइप एंड सिस्टम का। नल वाले जो सवाल होते हैं कि टंकी में नल व टंकी वाले जो सवाल होते हैं, उसमें भी इसका जो कॉन्सेप्ट है वो काम आएगा। तो कहने की बात यह है कि अगर आपने वर्क एंड टाइम का कॉन्सेप्ट अच्छी तरह समझ लिया, अच्छी तरह से सवाल कर लिए, तो उसके साथ में आप पाइप और सिस्टम, नल और टंकी वाले सवाल भी आप इजीली कर सकते हैं। तो इस प्रकार से इन दोनों पॉइंट की वजह से आप देखेंगे कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, मेरा जो पॉइंट रहेगा यहाँ पे वो स्टूडेंट की प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस करूँगा कि अधिकतर स्टूडेंट्स यहाँ पे कहाँ पे मात खा जाते हैं, उनको क्या प्रॉब्लम होती है। तो पहला जो प्रॉब्लम स्टूडेंट फेस कर रहा है यहाँ पे वो है टू मैनी फॉर्मूले आर देयर। मतलब जिस प्रकार से पढ़ाया जा रहा है अधिकतर किताबों व कोचिंग क्लासेस में, मेथड्स में, तो उसमें क्या होता है कि जैसे इसके अलग अलग टाइप्स कर दिए जाते हैं और अलग अलग प्रकार के अलग अलग फॉर्मूलों को पढ़ाया जाता है। तो उसमें खामी यह है उस मेथड में कि मान लीजिए उस सवाल में अगर थोड़ा सा भी ट्विस्ट कर दिया जाए तो आपका जो फॉर्मूला है वो काम नहीं आता है, और ना ही अगर थोड़ा सा भी ट्विस्ट करने से आप उस पेपर की लैंग्वेज भी इजीली नहीं समझ पाते। तो इन कारणों से आप देखेंगे कि टू मैनी फॉर्मूले वाली जो बात है जो आपको कन्फ्यूज़न पैदा कर रही है, तो ये एक बड़ी समस्या है स्टूडेंट के लिए। और जो दूसरी बात ये है लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग। स्टूडेंट को ये पता ही नहीं होता कि एक्चुअल में हो क्या रहा है इसके अंदर। वो एक घबरा जाते हैं और घबरा के या तो क्वेश्चन को छोड़ देते हैं या फिर उल्टा पुल्टा फॉर्मूला लगा के कुछ ना कुछ लिख के सवाल को गलत बना देते हैं। तो जब तक आपकी अंडरस्टैंडिंग नहीं रहेगी, जब तक आपके कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होंगे, तब तक इस सवाल को आप कॉन्फिडेंटली, आत्मविश्वास के साथ कर नहीं सकते। तो तीसरी जो प्रॉब्लम है स्टूडेंट की वो है दे स्पेंड लॉट ऑफ टाइम, और मैं कहूँगा वेस्ट लॉट ऑफ टाइम, इस प्रकार के सवालों में बहुत समय जाया करते हैं। तो यह है जो स्टूडेंट इस टॉपिक से जो 3 उसकी प्रॉब्लम। अब मैं बताऊंगा कि मेरे ऑब्जेक्टिव क्या है इस वीडियो ट्यूटोरियल को लेके। ये जो मैंने 3 पॉइंट्स बताए, तो यही 3 पॉइंट मेरे ऑब्जेक्टिव रहेंगे दोस्तों। और जो पहला जो पॉइंट है हमारा टू मैनी फॉर्मूले वाली बात, तो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कुंडली मेथड। इस मेथड की खासियत यह है कि यहाँ पे आप सिर्फ और सिर्फ एक ही मेथड जानेंगे, और वो भी एक सिंपल सी टेबल, एक सिंपल सी कुंडली है, और इसमें आप सभी प्रकार के सवाल कर पाएंगे। ऑल टाइप्स ऑफ सवाल आप बना सकते हैं। और दूसरी बात मैं कहूँगा, आप ऑल लेवल के सवाल आप बना सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि कैसा भी इसमें सवाल में ट्विस्ट ला दिया जाए, कुंडली मेथड से वो सवाल सॉल्व होना ही होना है। और दूसरी बात यह कि ऑल लेवल, मतलब अगर मैं बात करूं एसएससी एमटीएस जैसे एग्जाम से कंपेयर करूं, और उसके बाद मैं एसएससी सीजीएल या फिर बैंकिंग या फिर मैं आपको ले जाऊं कैट, तो हर लेवल के एग्जाम के लिए यह मेथड रामबाण है। इस मेथड से सवाल होना ही होना है, ये मेरा आपको गारंटी है। दूसरा पॉइंट है हमारा लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग। तो मैं आपको, मेरा जो ऑब्जेक्टिव रहेगा दूसरा वो है कॉन्सेप्ट का, कि आपको मैं इसमें कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा
कि वर्क एंड टाइम की फीलिंग आपको आ जाए, आप इसमें कॉन्फिडेंट बने कि हो क्या रहा है इसमें। और तीसरी बात है दोस्तों कि कैलकुलेशन की मैं टिप्स इसमें देके चलूँगा आपको, और कुंडली मेथड से इसको कैसे आप बेटर कर सकते हैं, सवाल को कितनी फटाफट आप बना सकते हैं, तो इस पर हम चर्चा करेंगे। जो छात्र मुझको पहली बार देख रहे हैं, तो हमारी ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ने के लिए उनको करना यह है कि हमारा जो व्हाट्सअप नंबर है 8003378523 पे, या हमारी ईमेल आईडी theory2practical@gmail.com पे आप मुझे अपना एग्ज़ाम नेम भेज दें। तो हमारी जो, जैसे आपका एग्ज़ाम है SSC CGL, तो आप लिख दीजिए SSC CGL। आपकी एग्ज़ाम है लोको पायलट, तो आप लिख दीजिए लोको पायलट। तो उससे रिलेटेड हमारे टीम के पास जो भी इंफॉर्मेशन, जो भी स्टडी मटेरियल है, हमारे यहाँ से जो भी नोटिफिकेशन निकलता है, तो उसकी इंफॉर्मेशन देके हम आपकी हेल्प ज़रूर करना चाहेंगे। आइए, क्लास को शुरू करने से पहले हम जानेंगे कि कौन कौन सी टाइप के क्वेश्चंस इस टॉपिक में आते हैं। तो बेसिकली हमने यहाँ पे जो क्लासीफाई किया है उनको 6 टाइप ऑफ क्वेश्चंस में हमने क्लासीफाई किया है। तो पहले जो मैं आपको सवाल कराऊंगा, जिसमें ए और बी 2 पीपल इन्वॉल्व होंगे, और उसमें मैं 2-3 ट्विस्ट डालूंगा, और उस प्रकार के सवाल जो एग्जाम में आते हैं मैं कराऊंगा आपको। फिर दूसरा जो टाइप का सवाल है उसमें ए, बी व सी। तो इस टाइप के सवाल जिसमें 3 लोग मौजूद है, और उसमें किस प्रकार से आपको सवाल को सॉल्व करना है वो मैं आपको बताऊंगा। और उसके बाद में मैं लूँगा 2 क्लासेस वाले सवाल, जिसमें जैसे कि सवाल है कि 5 पुरुष और 3 महिलाएं, तो एक क्लास पुरुष की हो गई, एक क्लास महिला की हो गई, तो उस टाइप के सवालों को मैं लूँगा। फिर चौथा मैं टाइप लूँगा उसमें लेफ्ट इन मिडल। इसमें मैं उस कैटेगरी को लूँगा जिसमें मान लीजिए ए और बी ने काम स्टार्ट किया, और ए बीच में ही काम को छोड़ के चला जाता है, 2 दिन पहले, 3 दिन पहले, या किसी भी दिन में आपको दे रखा है, तो उस कारण उस पे बेस्ड जो क्वेश्चंस होंगे वो हम देखेंगे इस वाली कैटेगरी में, लेफ्ट इन मिडल। और इसके बाद हम आएंगे पेमेंट वाली में कैटेगरी में। पेमेंट में दोस्तों ये होता है कि ए और बी ने इतने दिन काम किया, ए की ये एफिशिएंसी है, बी की ये एफिशिएंसी है, और उनको जो टोटल पैसे मिलने थे वो 5,000 रुपये मिलने थे। तो बताइए ए का भाग क्या होगा या बी का भाग क्या होगा, तो वो हम कवर करेंगे पेमेंट वाले सवालों में। और 6th मैं लूँगा एफिशिएंसी कंपैरिजन में। इसमें कौन से सवाल होते हैं दोस्तों वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें ये सवाल होते हैं कि ए बी से 3 गुना कुशल है या 3 गुना एफिशिएंट है, और उस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस होते हैं। और ये जो 6th कैटेगरी है, इसमें 2 प्रकार की लैंग्वेज यूज़ करते हैं, बोथ इंग्लिश और हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए मैं बोल रहा हूँ। और उसमें जनरली स्टूडेंट जो है एक मात खा जाते हैं, एक कन्फ्यूज़न होता है, तो उसके बारे में डिटेल में मैं इस क्वेश्चन को कराऊंगा, तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा कि आप आने वाले एग्ज़ाम में ये गलती ना करें। तो ये 6 कैटेगरी के सवाल हैं, और मैं एट लीस्ट 3 इलस्ट्रेशन सॉल्व एग्जाम्पल मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताऊंगा, और आप देखेंगे कि ये सारे के सारे प्रकार के सवाल के अलावा आपके एग्ज़ाम में यही सारे प्रकार के सवाल आते हैं, और आप एक ही मेथड से इसको कर पाएंगे, एंड दैट इज़ कुंडली मेथड। और इसको आप मेरी जो बुक है कुंडली गणित वॉल्यूम 2, कुंडली मैथमेटिक्स वॉल्यूम 2, उसमें भी इस मेथड को आप जान सकते हैं। तो आइए बढ़ते हैं और हम अब समझते हैं कि कुंडली क्या चीज़ है। हम जानते हैं कि कुंडली मेथड क्या है। पहले तो मैं आपको बता दूं कुंडली होती क्या है। हमारे देश के पुराने जो वैज्ञानिक, पुराने जो गणितज्ञ, मैथमेटिशियन थे, वो कुंडली को यूज़ करते थे फॉर देयर साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन, साइंटिफिक कैलकुलेशन के लिए। और उसी का एक रूप, उसी का एक तरीका, उसी के फ़ायदे हम इस चैप्टर में अप्लाई करने वाले हैं। तो देखिए, इसमें क्या होता है कि एक टेबल आप बनाते हैं जिसमें आप सबसे पहले लिखते हैं टाइम, उसके बाद आप लिखते हैं एफिशिएंसी, और उसके बाद आप लिखते हैं वर्क। ठीक है। और
जो भी आपको केस दे रखे हैं, मान लीजिए आपको ए का केस दे रखा है, या फिर ए एंड बी टुगेदर का केस दे रखा है, या सी का केस दे रखा है, उसके कोरोस्पॉन्डिंग, उससे रिलेटेड आप डिफरेंट डेटा इस टेबल में लिखते हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए आपको ये डेटा आपको दे रखा है कि एक किसी काम को करने में कर रहा है, एक किसी काम को 30 दिन में कर रहा है, 30 दिन के लिए कर रहा है, और ए की एफिशिएंसी दे रखी है 1/60, और हमको मालूम करना है कि वर्क डन बाय ए कितना हुआ। तो यहाँ पे जो रिलेशन है वर्क इज इक्वल टू ई इंटू टी, मतलब टी इंटू ई को हम गुना करेंगे तो हमको आ जाएगा वर्क। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो 30 इंटू 1/60 इज इक्वल टू आधा, तो मतलब उसने आधा काम किया। तो कहने का मतलब आप समझ रहे हैं मेरी बात कि ये कुंडली मेथड है जिसमें आपको 3 खाने बनाने हैं, टाइम, एफिशिएंसी और वर्क। और आपको क्या करना है कि जो जैसे जैसे आप क्वेश्चन को पढ़ रहे हैं, मैं ये नहीं कर रहा कि पहले पूरा क्वेश्चन पढ़ लीजिए, जरूरत नहीं है उसकी। क्वेश्चन को पढ़ते जाइए, एक एक लाइन को पढ़िए, उसमें जो डेटा है उसको आप पढ़ते हुए इसमें फिल करना शुरू कर देंगे। और होगा दोस्तों ये कि एक कोई डाटा छूट जाएगा। जैसे यहाँ पे डेटा दे रखा है 1/90 और यहाँ पे दे रखा है आपको सपोज कीजिए 1/4। तो आपको जो ये रिलेशन मालूम है वर्क इज इक्वल टू ई टी से आप इजीली विदाउट एनी कंफ्यूजन और बहुत ही जल्दी आंसर को निकाल सकते हैं। आप ये सोच रहे होंगे कि किस प्रकार से इसको इम्प्लीमेंट करेंगे, तो आइए मैं उसको डिटेल में 1 बाय 1 उसको सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करके चलता हूँ और इलस्ट्रेशन से आपको पूरा क्लियर कर दूंगा। यहाँ पे मैं बढ़ने से पहले मैं थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट बता के चलता हूँ कि यहाँ पे कई बच्चे समझ रहे होंगे कि सर एफिशिएंसी क्या है और वर्क और टाइम क्या है, थोड़ा आप उसको डिटेल में बताइए। तो आइए मैं इसको 1-2 मिनट में इसको पूरा कवर करता हूँ और फिर मैं आ जाता हूँ सवालों के ऊपर। तो देखिए ये हमने समझ लिया है वर्क इज इक्वल टू ई टी और यह कुंडली। अब आ जाते हैं एफिशिएंसी की बात पे। तो दोस्तों एफिशिएंसी क्या है? अगर मैं बात करूं राम और श्याम का, मैं कंपैरिजन कर रहा हूं, ठीक है, और मैं बोल रहा हूं कि राम श्याम से ज़्यादा एफिशिएंट है, राम की क्षमता, कार्य क्षमता ज़्यादा है श्याम से, तो इसके 2 मायने हो सकते हैं। वो मायने क्या हो सकते हैं वो आप जान लीजिए। पहली बात, पहला केस तो ये कि टाइम दोनों के लिए सेम है, सेम टाइम है, ठीक है। और जैसे कि मैं बोलूं कि 4 दिन मैंने लिया, तो 4 दिन में राम के द्वारा जो कार्य किया गया था वो था, सपोज कीजिए उसने काम कर दिया 3/4 उसने काम कर दिया, और श्याम ने 4 दिनों में काम किया 1/4। तो आप जान रहे हैं कि एक टाइम में, सेम टाइम में राम ज़्यादा काम कर रहा है श्याम से, तो आप बोलेंगे कि राम इज मोर एफिशिएंट देन श्याम। तो राम की एफिशिएंसी जो है श्याम से ज़्यादा है। दूसरा इसका जो पहलू हुआ, एक तो ये पहलू हुआ होगा कि राम श्याम से ज़्यादा एफिशिएंट है, एक तो टाइम वाली बात, एक दोनों का वर्क सेम है, ठीक है। और उस पूरे वर्क को करने के लिए या गिवन वर्क को करने के लिए राम जो ले रहा है 30 डेज और श्याम ले रहा है सपोज कीजिए 50 डेज। तो यहां पे हम देखेंगे कि कार्य तो सेम था, पर राम ने कार्य को जल्दी निपटा दिया, तो हम बोलेंगे राम की जो एफिशिएंसी है वो ज़्यादा है। तो यहाँ पे हमको 2 बात समझ में आई कि जो एफिशिएंसी है, जिसको मैंने डिनोट किया है ई से, वो रिलेटेड है 2 क्वांटिटी से, एंड दैट इज आपका वर्क और टाइम। तो यहाँ पे हमने देखा जितना ज़्यादा काम करेगा उतना ही आपकी एफिशिएंसी ज़्यादा होगी। तो जितना ज़्यादा वर्क होगा एफिशिएंसी उतनी ही ज़्यादा होगी। और यहाँ पे अगर वर्क सेम है पर यहाँ पे दिन कम लग रहे हैं, तो जितना कम समय लगेगा सेम वर्क के लिए उतनी ही ज़्यादा एफिशिएंसी होगी। तो एफिशिएंट वो होगा जो समय भी कम लेगा और कार्य भी ज़्यादा करेगा। तो ये है दोस्तों एफिशिएंसी और वर्क और टाइम का रिलेशन, जिसको मैं लिख सकता हूँ वर्क इज इक्वल टू ई इंटू टी। और वही कॉन्सेप्ट मैंने आपको इस कुंडली मेथड में आपको बताया है। तो दोस्तों होता यह है कि आपको मालूम पड़ गई एफिशिएंसी, आपको दे रखा है टाइम, तो आपने निकाल लिया वर्क डन, ठीक है, इस सिंपल से फॉर्मूले से।
या फिर आपको एफिशिएंसी दे रखी है, टाइम दे रखा है, आपको निकालना है वर्क। तो कुछ भी आपको दिया जा सकता है, आपको करना यह है, आपको ये रिलेशन मालूम है वर्क इज इक्वल टू 80, और आपको डिफरेंट केस दे रखे हैं, आपको इन डेटा को लिखते जाना है। एक डेटा आपको नहीं दिया होगा या मालूम करना है, उसको आप इस रिलेशन से इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आइए हम बढ़ते हैं हमारे इलस्ट्रेशन की ओर। आइए बढ़ते हैं हमारे टाइप 1 सवालों की तरफ। और टाइप 1 सवाल में जो मैंने बताया था आपको ए और बी वाले सवाल, जिसमें 2 पर्सन इन्वॉल्व होते हैं। तो पहला क्वेश्चन लेते हैं, और ये क्वेश्चन आया हुआ है आपका एसएससी में, जिसमें दे रखा है कि ए किसी काम को करने में 20 दिन लगाता है और बी किसी काम को करने में, उसी काम को करने में 30 दिन लगाता है। तो बताइए अगर ए और बी दोनों मिल जाएं तो उस काम को करने में कितना समय लगेगा। और हमको 4 ऑप्शन दे रखे हैं, 16, 14, 10 और चौथा ऑप्शन है हमारा 12। ठीक है, तो देखिए इसमें पहले आप इसको खुद ही सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, आपका क्या मेथड है, और फिर मैं आपको अपना मेथड से क्लियर करता हूं। देखिए इसमें आप क्या दे रखा है, इसको कॉन्सेप्ट समझिए। आपको हमको क्या करना है, ई लिखना है, हमको टाइम लिखना है, और हमको यहां पे लिखना है वर्क। ठीक है, तो इसमें आप देखिए कि ए अगर अकेला काम करता है तो 20 दिन में काम को पूरा निपटा देता है। तो जैसे मैंने बताया था आपको, एफिशिएंसी क्या है, वर्क डिवाइडेड बाय टाइम। ठीक है, तो अगर वर्क को मान लिया जाए 1 यूनिट, वर्क को मान लिया जाए 1 यूनिट और टाइम है 20, तो ए की एफिशिएंसी हो गई 1 डिवाइड बाय 20। तो मैं इसको लिखता हूं, ए की एफिशिएंसी है 1 डिवाइड बाय 20। ठीक है, इसी प्रकार बी की एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, काम को मान रहा हूं 1 और टाइम है, नीचे क्या लिखना है 30, तो बी की एफिशिएंसी है मेरी 1/30। अब अगर उस दिन में ए भी काम करेगा और बी भी काम करेगा तो जो दोनों की एफिशिएंसी है वो जुड़ जाएगी। मतलब ए और बी एक जुड़ के काम कर रहे हैं, तो मैं कहूंगा कि दोनों की जो कंबाइंड एफिशिएंसी होगी वो उन दोनों का ऐड होगा। तो अगर मैं यहां लिखता हूं ए एंड बी, तो यहां पे होगा 1 डिवाइड बाई 20 प्लस 1 डिवाइड बाई 30। अगर मैं 60 का एलसीएम लेता हूं तो ये हो जाएगा 3 और ये हो जाएगा 2। 5 डिवाइड बाई 60 आपका हो जाएगा 1 डिवाइड बाई 12। ठीक है, और यहां पे आपको दे रखा है काम। काम क्या, पूरा काम क्या है, मतलब पूरा काम की यूनिट है 1। अब आपको सिंपल सी बात बतानी है कि यहाँ पे क्या लिखा हो टाइम, किससे मैं इसको गुना कर दूं, क्योंकि पता है आपको E इंटू टी इज इक्वल टू डब्ल्यू होता है। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूं कि गुना करने से 1 आ जाए, जाहिर सी बात है 12। तो 12 इंटू 1 डिवाइड बाई 12 आपका हो जाएगा 1, तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पे 12। तो ये है आपका ऑप्शन 4 टी। कुछ स्टूडेंट्स जो है बोले कि सर इसको हम डायरेक्ट फॉर्मूले से कर लेते हैं, ये सब कराने की क्या जरूरत है। तो उनके लिए मैं कहूँगा आप, ये मेरा पहला सवाल था इस टाइप का, आप धीरे धीरे देखेंगे इसी टाइप से हम हर प्रकार का सवाल कर लेंगे। तो फॉर्मूला जहाँ एक ही लेवल पे काम आएगा, पर ये कुंडली मेथड हर जगह काम आएगी। दूसरी बात दोस्तों मैं ये बताऊंगा कि ऐसा नहीं है कि हर बार आपको इस टाइप से कुंडली बनानी है। जब आप इस कुंडली मेथड की प्रैक्टिस करेंगे तो आप मन में ही कुंडली बनाया कीजिए, क्योंकि एक बार सवाल प्रैक्टिस करने के बाद ये कुंडलियां मन में ही बन जाती है और मन में ही कैलकुलेशन करके आप आंसर पे आ सकते हैं। ये बिल्कुल यही प्रकार की इमेज आपके दिमाग में बनेगी और आप फटाफट सवालों को हल कर पाएंगे। आपको पता है कि कहाँ पे कौन सा डेटा लिखना है। और इस सवाल में भी मैं आपको बताऊं कि आपको जरूरी नहीं है कि ये लिखना और ये लिखना जरूरी नहीं है। आपको पता है ए और बी एक साथ काम कर रहे हैं, तो दोनों की एफिशिएंसी 1 डिवाइड बाई 20 प्लस 1 डिवाइड बाई 30 हो जाएगी। तो ये अपना 1 डिवाइड बाई 12 हो जाएगा। और किस चीज़ से हम इसको गुना करें कि आपका 1 आ जाए, तो आप इसको 12 से गुना करेंगे तो आपका आंसर 1 आ जाए, तो आपका आंसर हो जाएगा 12। तो कहने का मतलब ये है कि ये एक बहुत ही सिंपल मैंने क्वेश्चन लिया आपको इसका कॉन्सेप्ट समझाने के लिए, और किस प्रकार से कुंडली मेथड वर्क करता है वो मैंने आपको बताया। और मैं ये चाहूँगा कि आप सवालों की इतनी प्रैक्टिस होनी चाहिए कि आप मन में ही ये कुंडली बना के इसको सवालों को फटाफट सॉल्व कर दें। आइए अब इसी सवाल में हम एक और वेरिएशन लाते हैं और आपको दूसरा सवाल करवाते हैं ए और बी वाले सवालों में। तो इसमें हमको ये दे रखा है कि ए और बी किसी काम को मिलकर 5 दिन में पूरा करते हैं और ए अकेला उस काम को करने में लगाता है
8 दिन, और हमको बताना है कि बी उस काम को करने में कितना दिन लगाएगा। ठीक है, समझ में आया क्वेश्चन। और हमको 4 विकल्प दे रखे हैं। विकल्प एक है 11 1/3, ऑप्शन बी 12 3/5, ऑप्शन सी 13 1 3 एंड डी इज 16 4 एंड 5। ठीक है, तो ये आपको 4 ऑप्शन दे रखे हैं। तो मैं आपको कराता हूँ इसको कुंडली मेथड से। पहले इसको आप खुद भी सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। देखिए, मैं आपको इसमें बताता हूँ कि ए और बी की टोटल जो एफिशिएंसी दे रखी है वो है 5, है ना। ए और बी की जो एफिशिएंसी दे रखी है वो है 1/5। यहाँ पे हम लिखेंगे टी, ये है ई। तो 5 दिन में काम को पूरा कर रहे हैं, वर्क की यूनिट है 1, समय कितना लगा रहे हैं 5, 1/5। अगर मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे ए के अकेले की, तो ए की एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी 1/8, जहाँ पे हमने काम को माना है 1 यूनिट और डेज है 8। ठीक है, अब बी की एफिशिएंसी क्या हुई, जो ए और बी की एफिशिएंसी माइनस ए की एफिशिएंसी, क्योंकि जैसे मैंने आपको पहले बताया था ए की एफिशिएंसी प्लस बी की एफिशिएंसी बराबर ए और बी अगर मिलके काम करते हैं, यानी कि ए और बी की एफिशिएंसी। तो कहने का मतलब ये है कि ये आपका हो गया 1/5 माइनस 1/8, ये आपका हो गया 40 और ये हो गया 3/40। ठीक है, तो अगर काम पूरा हो रहा है 1, है ना, काम की यूनिट है 1, तो मैंने वर्क जो कंप्लीट है वो लिख दिया 1। अब यहाँ पर क्या आए कि ये 1 हो जाए, जाहिर सी बात है 40/3। ठीक है, ये आपको समझ में आ रहा है, क्लियर है बात। तो मेरा आंसर हो जाएगा 40/3। अब मुझको 4 ऑप्शन दे रखे हैं और 40/3 को मैं कैसे लिख सकता हूँ वो आप देखिए। तो देखिए, इसमें 40 को मैं 40 से एक कम जो है 3 का मल्टीपल क्या है 13 है। 13 इंटू 3 क्या होता है 39 होता है। तो अगर मैं इसको लिखता हूँ 39 + 1/3, तो ये कितना हो जाएगा मेरा 13 1 एंड 3। तो देखिए कौन सा हमारा ऑप्शन इसमें सही होगा, हमारा ऑप्शन होगा इसमें सी। ये भी एक बेहद सिंपल सवाल मैंने लिया है इसमें, और इसमें भी आपको ये सब लिखने की जरूरत नहीं है। आपने ये समझ लिया कि ए एंड बी की एफिशिएंसी है 1/5 और इसकी एफिशिएंसी है ए की 1/8। दोनों को क्या आपने माइनस, तो निकल आई बी की एफिशिएंसी 3/40। तो पूरा काम करने में बी को लगेंगे 40/3, क्योंकि अगर मैं इन दोनों को गुना करूंगा तो आंसर आएगा 1। और फिर यहाँ पे जो फ्रैक्शन 40/3 था उसको आपने इस प्रकार से रिप्रेजेंट करने के लिए इसको लिख दिया 13 1/3। तो इस प्रकार से आप इस प्रकार के सवालों को सॉल्व करेंगे। आइए बढ़ते हैं तीसरे सवाल की ओर। और तीसरा सवाल हमारा कुछ इस प्रकार से है। ए किसी काम को 18 दिन में पूरा करता है। ए किसी काम को 18 दिन में पूरा करता है और बी उसी काम को आधे समय में पूरा कर देता है। मतलब कि आधा समय मतलब 9 डेज हो गया। ठीक है, अब हमको ये मालूम करना है कि अगर वो दोनों एक साथ मिलकर काम करें तो एक दिन में वो कितना भाग काम का पूरा कर सकते हैं। ठीक है, तो हमको मालूम करना है कि अगर ए और बी मिलकर काम करें तो उनका एक दिन का काम क्या होगा। और हमको इसमें 4 विकल्प दे रखे हैं। पहला है 1/6, दूसरा है 2/5 और तीसरा है 1/9 और चौथा है हमारा 2/7। आइए सवाल को हम हल करते हैं। पहले आप इस वीडियो को पॉज करके एक बार खुद इसको सॉल्व करने की कोशिश करें। तो अब मैं आपको बताता हूं किस प्रकार से इस सवाल को आपको करना है। कुंडली मेथड से आपको लिखना है यहाँ पे टाइम, यहाँ पे लिखना है आपको एफिशिएंसी और यहाँ पे आपको लिखना है वर्क, है ना। आप देखेंगे एक ही मेथड चलेगा पूरे सेशन में, पूरे 6 के 6 सवाल मैं आपको करा दूंगा। आप अगर बोले तो कैट का सवाल देना चाहते हो तो कैट लेवल का भी सवाल मैं इससे करा के आपको दिखा सकता हूँ। तो देखिए ए और बी मिलके काम कर रहे हैं और ए 18 दिन में पूरा काम करता है ना। तो ए और वर्क को हमने माना है 1 यूनिट, एक इकाई को हमने माना है 1। तो ए एंड बी वाला केस है इसमें। अब इसमें मैं आपको ए के लिए अलग बी के लिए अलग नहीं लिख रहा हूं, डायरेक्ट मैं 2 सवाल ले चुका हूं। अब मैं डायरेक्ट ए और बी के लिए कुल एफिशिएंसी यहां पे लिख रहा हूं। ठीक है, तो ए की मेरी एफिशिएंसी है वो 1/18 है और बी की एफिशिएंसी मेरी है 1/9। ठीक है,
अब यहाँ पे आपने इसका एलसीएम लिया, ये हुआ 18, ये हो गया 1, ये प्लस 2, ये 3 भाग 18, ये हो गया 1/6। अब हमसे पूछा गया है कि बताइए कि एक दिन में वो कितना काम करते हैं। तो यहाँ पे टाइम में क्या लिखूंगा, एक दिन लिखूंगा, 1 × 1/6 करूंगा तो कितना आएगा, 1/6 आएगा। ठीक है, तो हमें पूछा गया है कि ए और बी मिलके उस काम को एक दिन में पूरा करते हैं, एक दिन में कितना करते हैं। तो ये हो गया हमारा 1/6, जो कि 1 का 1/6 पार्ट है। तो इसमें मेरा ऑप्शन है ऑप्शन ए। तो यहाँ पे आपने देखा कि किस प्रकार हम इस कुंडली मेथड से इस सवाल को बहुत ही इजीली कर सकते हैं। जहाँ पे हमने ए और बी की कुल एफिशिएंसी लिख दी, यहाँ पे हमको टाइम दे रखा था 1 डे, और यहाँ पे हमने निकाल दिया वर्क 1/6। अगर यहाँ पे आपको पूछा ये जाता, अगर मैं अब इसमें 2 सवाल और आपको निकाल के बताता हूँ, पर जो स्टूडेंट कुंडली मेथड जानता है, उससे वाकिफ़ है, उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। अगर हमसे ये पूछा जाता कि आप बताइए कि एक दिन में उन्होंने काम किया मिलके, बताइए कि कितना काम शेष रह गया, तो टोटल काम कितना था 1, और कितना काम हो गया 1/6, आप डिफरेंस लेंगे तो ये हो जाएगा आपका 5/6। ठीक है, समझ आई बात। दूसरा, अगर आपसे ये पूछा जाता कि बताइए कि 2 दिन अगर वो काम करते हैं तो कितना पार्ट उन्होंने काम का कर लिया, तो यहाँ पे आप मल्टीप्लाई करते 2 से, 2 × 1/6 आपका 1/3 होता। तो यहाँ पे दोस्तों बात आपने समझी कि कुंडली मेथड से कितना सिंप्लीफाई, कितना कोई भी वेरिएशन, कोई भी ट्विस्ट का सामना आप इजीली कर सकते हो। और सवाल बहुत सिंपल है, बस आपका तरीका सही होना चाहिए। आइए अप्रूव करते हैं हम हमारे टाइप 2 वाले सवाल, इसमें ए, बी एंड सी वाले हैं। और जब मैं ये 6 पार्ट हो जाएंगे तो मैं कुछ मिसलेनियस वाले सवाल कराऊंगा, तो उसमें मैं टाइप 1 के और सवाल आपको करा दूंगा 1-2, और इसके साथ में जो आपको क्वेश्चंस दूंगा इस सेशन के एंड में, तो उसको भी आप करिए। तो आइए बढ़ते हैं हम टाइप 2 पे, जिसमें ए, बी एंड सी 3 पर्सन इन्वॉल्व होते हैं। तो हमारा क्वेश्चन ये है कि ए और बी किसी कार्य को 72 डेज में पूरा करते हैं। ए और बी 72 डेज में काम को पूरा करते हैं। दूसरा दे रखा है लाइन, बी एंड सी उसी कार्य को 120 दिन में पूरा करते हैं। तीसरा दे रखा है सी एंड ए उसी कार्य को 90 डेज में पूरा करते हैं। ठीक है, अब हमको बताना है कि अगर तीनों मिलके काम करें, ए, बी और सी तीनों मिलके काम करें, तो वो काम कितने दिन में पूरा होगा। हमको ऑप्शन है 80, हमको ऑप्शन है 100, हमको ऑप्शन है 60, और हमको ऑप्शन है 150। ठीक है, आइए सवाल को करते हैं। पहले आप इसको खुद करने की ट्राई कीजिए, फिर मैं इसको आपको बताता हूँ। तो देखिए, इस सवाल में हमको दे रखा है ए एंड बी की एफिशिएंसी दे रखी है। वो क्या दे रखी है, इसको हम अगेन कुंडली मेथड से सॉल्व करेंगे। तो ये है टाइम, ये है ई, और ये है आपका वर्क। ठीक है, अब देखिए इसमें ए एंड बी की एफिशिएंसी कितनी हो गई, 1/72। अगर मैं बात करूं बी और सी की, तो इनकी एफिशिएंसी हो गई 1/120। और मैं बात करूं सी एंड ए की, तो उनकी एफिशिएंसी हो जाएगी मेरी 1/90। ठीक है, आपको ये चीज़ समझ में आ रही है। अब दोस्तों इसमें आप ये देखिए कि हमको मालूम करनी है क्या, ए, बी और सी की एफिशिएंसी। अब इसमें आप ये देखिएगा कि अगर इन तीनों को मैं जोड़ दूं, फर्स्ट केस, सेकंड केस और थर्ड केस में जोड़ दूं, जिसमें 2 तो हो जाएंगे ए, 2 हो जाएगा बी और 2 हो जाएगा सी, तो टोटल जो एफिशिएंसी मेरी आएगी वो क्या आएगी दोस्तों, 1/72 प्लस 1/120 प्लस 1/90। ठीक है, अब देखिए दोस्तों, 72, 120 और 90 का अगर आप कॉमन एलसीएम निकालते हैं तो क्या आता है आपका, वो आता है आपका 360। 360 में 72 का भाग देंगे तो 5 आएगा, 120 का देंगे तो 3 आएगा, 90 का देंगे तो 4 आएगा।
5 और 4 9, 9 और 3 आपका 12, 12 डिवाइड बाई 360 है, तो क्या हो गया आपका 1 डिवाइडेड बाय 12 डिवाइड बाई 360 है, तो ये हो गया 1 डिवाइड बाय 30। ठीक है, तो काम को पूरा करना है यहाँ पे, मतलब यहाँ पे 1 आना चाहिए, तो मैं किससे गुना करूँ, यहाँ पे कितने दिन गुना करूँ कि आपका आ जाए 1/30। अच्छा, यहाँ पे आप हो सकता है ऑप्शन दे दी जल्दबाजी में 30 लिख के, आप आंसर में अगर 30 होता मान लीजिए पांचवा ऑप्शन, तो आप 30 पे टिक कराते, पर ऐसी गलती मत कीजिएगा, क्योंकि ये बात आप समझिए कि यहाँ पे जब हमने जोड़ा इसको, चौथा जो केस बना वो है हमारा 2A 2B और 2C। यहाँ पे 2 A लगे, 2 B लगे और 2 C लगे, तो हमारी एफिशिएंसी आ रही है 1 डिवाइड बाय 30। पर यहाँ पे है कितना, एक A है, एक B है और एक C है, इसलिए ये 2 की थी, हम एक A एक B एक C की निकालेंगे तो ये हो जाएगी 1 डिवाइड बाय 60। और यहाँ पे हम किससे गुना करें कि आपका आंसर 1 आ जाए, जी हाँ 60 से गुना करेंगे तो 1 आ जाएगा, तो हमारा जो सही विकल्प है वो है ऑप्शन 3। तो ये सवाल मैंने जानबूझ के लिया है और इसमें मैंने बताने की कोशिश करी है कि काफ़ी स्टूडेंट्स इसमें गलती करते हैं, तो ऐसी गलती ना कीजिए, क्योंकि हम तीनों को ऐड करेंगे तो जो आएगा उसमें 2 तो A 2 B और 2 C इन्वॉल्व होंगे। तो 2 की तो आपने निकाल ली सेट की, बट आपको एक सेट की चाहिए ABC की, इसलिए आपको 2 से भाग देना होगा, तो ये आपका आ जाएगा 1/60 और कुछ 60 से गुना करना होगा तो आएगा 1। तो दोस्तों मैंने कुंडली मेथड से आपको सिस्टम समझा दिया है इसको, पर आप इस ऐसे 4 या 5 सवाल की प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि इसमें हो क्या रहा है, और आपको एग्जाम में क्या करना होगा कि जैसे ही आपको ये फिगर दे रखा होगा आप इन तीनों को ऐड कर देंगे, क्योंकि आप मन में ही सवाल को कर सकते हैं, इस 4th स्टेप में सीधा ही आ सकते हैं। तो 1 डिवाइड बाई 72, 1 डिवाइड बाई 120 और 1 डिवाइड बाई 90 करके आप पहुंचेंगे आप 1/30 पे। तो वहाँ पे जो बच्चा, ये गलती मत कीजिएगा, क्योंकि आपको पता है 2A 2B 2C है, इसलिए आप 2 से भाग देके और इसके सही उत्तर पे आप आएंगे। तो बहुत ही आसान सवाल है, और मेरे ख्याल से मैंने कुंडली मेथड से आपको समझ में भी आ रहा है कि एक्चुअल में इसमें हो कैसे रहा है। तो अगर आप जो 3-4 प्रकार के सवाल कर लीजिए और इसको इस प्रकार के सवाल अगर एग्जाम में आता है तो आप आराम से इसको बनाएंगे।